मैंने ये जितने भी प्राणायाम वगैरह जितने कुछ भी सीखे हैं सब हिमालय के योगियों से ही सीखे हैं। आप को अगर खांसी है, बलगम वाली किसी भी तरह की, या बीपी भी है, तो ये जो मैं प्राणायाम बता रहा हूँ ये आपके इसमें नियंत्रण में रखेगा, कंट्रोल करेगा। आपको इतना ही करना है कि हम जो सांस लेते हैं इस सांस को इतना लेना है कि ये फेफड़ों से नीचे, हृदय से नीचे नहीं उतरे, ये ज्यादा नहीं, अल्प मात्रा में श्वास को लेकर के फिर हमें पेट को दबाना है। ये पेट को दबाने के बाद जितनी ज्यादा देर तक रोक सकते हैं उतनी देर तक हमें श्वास को अंदर ही रोकना है। पहले श्वास को लेना, फेफड़ों से नीचे नहीं उतरे ऐसा लगे, कल अल्प मात्रा में। दूसरा, पेट को दबाना। तीसरा, जितनी ज्यादा देर तक रोक सकते हैं उतनी देर तक रोकना। मित्रों, जो भी मैं बता रहा हूं ये चमत्कारी प्राणायाम बता रहा हूं। 32 बार करने के बाद में आप इन प्राणायामों के परिणाम देखेंगे। आपका निश्चित रूप से बीपी पर, खांसी पर नियंत्रण रहेगा। दवा आप लेते रहें। आपकी ये दो तरह से आपकी ये मदद शरीर के लिए हो जाएगी, और आप इसको करेंगे तो आप तुरंत उसी रोज में ही स्वस्थ हो जाएंगे। और मेरा फिर आपसे पुनश्च निवेदन है कि आप अपने भाइयों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने मित्रों को मेरे वीडियो अवश्य उन्हें भेजते रहें, ताकि वो भी एक पैथी को और जाने शरीर को स्वस्थ रखने के बारे में। और मैं जानता हूं कि आप लोग भेज रहे हैं। नमस्कार।